हेलो, मेरा नाम प्रतिभा देशमुख है। मैं योगा टीचर हूँ, टेम्परेचर में रहती हूँ। मैं आज बताने वाली हूँ वात पित्त कफ के बारे में। जब भी आप बीमार पड़ते हो तो कुछ दिनों तक आप दवाई लेते हो। दवाई खाकर अच्छा लगता है, लेकिन बाद में फिर तकलीफ चालू होती है। असल में कई ऐसे रोग होते हैं जिन्हें जड़ से ख़त्म करना पड़ता है। आयुर्वेद की मदद से आप ये रोग हमेशा के लिए ख़त्म कर सकते हो। आयुर्वेद शब्द का मतलब है आयुष प्लस वेद, अर्थात इस शब्द का अर्थ हुआ जीवन का विज्ञान। साधारण शब्द में कहे तो जीवन को ठीक तरह से जीने का विज्ञान है आयुर्वेद। त्रिदोष सिद्धांत क्या है? हमारा शरीर 5 तत्वों से मिलकर बना है, जैसे जल, पृथ्वी, आकाश, अग्नि और वायु। शरीर का स्वास्थ्य इन तीनों चीज़ों पर सबसे ज़्यादा निर्भर है। ये तीनों अगर शरीर में संतुलित अवस्था में है तो आप स्वस्थ रहते हैं। अगर इनमें किसी में भी संतुलन बिगड़ा तो रोग उत्पन्न होता है। इसी वजह से उन्हें दोष कहा गया है। यह दोष तीनों तरह के होते हैं, उसे त्रिदोष कहा गया है। आयुर्वेद में उसमें क्या कहा गया है? त्रिदोष। प्रत्येक दोष में 5 तत्वों में से 2 तत्व होते हैं और उन्हीं तत्व के स्वभाव से आधार पर इन दोषों के लक्षण दिखाई देते हैं। जैसे कि वात कैसे बनता है? देखिए, आकाश और वायु से मिलकर बनता है वात। इसलिए इन दोनों तत्वों के स्वभाव गतिशील होते हैं। जब भी ये ज़्यादा बढ़ जाता है तो दोष निर्माण होता है, रोग उत्पन्न होता है। आपकी खराब जीवन शैली और खान पान यानी कभी भी खाना, कभी भी कुछ भी पीना, इसलिए एक खान पान माना जाता है। इन प्रभाव से क्या होता है? बीमारियां होती है। इसलिए खान पान, हम क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, इसमें भी ध्यान देना पड़ता है। वात दोष क्या है? शरीर में होने वाली सभी प्रकार की गतियाँ इसी वात के कारण होती है। जैसे कि हमारे शरीर में जो रक्त संचार होता है वो भी वात के कारण ही होता है। वात की वजह से ही शरीर की सभी धातुएं अपना अपना काम करती है। शरीर के अंदर मौजूद जितने भी खाली स्थान है वहाँ ये वायु पाई जाती है। शरीर के किसी एक अंग का दूसरे अंग के साथ जो संपर्क है वो वात के कारण ही संभव है। वात इतना प्रभावशाली है कि अन्य दोषों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचने देता है। वात, वह पहले से ही कोई बीमारी हो या बढ़ जाती है तब वो वात ज़्यादा पड़ता है। जब भी हमारे शरीर में मूवमेंट होती है वो वात की वजह से ही होती है। और जब भी हमें शरीर में तकलीफ होती है वो भी वात की वजह से, ज़्यादा बढ़ने की वजह से ही होती है। वात शरीर कहाँ रहता है? ये देखिए, पेट और नाभि से नीचे का भाग, पेट और नाभि का नीचे का भाग, पेट से नाभि के नीचे का भाग, छोटी बड़ी आंतें, कमर, जांघ, टांग और हड्डियाँ। कहाँ रहता है? छोटी बड़ी आंतें, कमर, जांघ, टांग और हड्डियाँ, यहाँ रहता है वात। लक्षण क्या होते हैं? शरीर में रूखापन आता है, दुबलापन आता है, धीमी आवाज़, नींद नहीं आती, हाथों और टांगों में अकड़न होती है, ये वात के लक्षण है। जल्दी डर जाते हैं हम, किसी भी बात पे जल्दी डर जाना, ये भी वात के ही लक्षण है। काम क्या रहता है वात का?
शरीर में रक्त और मल मूत्र का प्रवाह ठीक रखना। वात काम क्या करता है? मल मूत्र विसर्जन अच्छी तरह होने के लिए भी हमारे शरीर में वात का काम अच्छी तरह चलना चाहिए, गतिशील रहना चाहिए। वात का दोष हो तो इसमें भी प्रॉब्लम आता है। औषध क्या है? इसका औषध भी हमें मालूम होना चाहिए। तो औषध है सुंठ हल्दी मेथी। सुंठ हल्दी मेथी हम सम प्रमाण में लें और उसकी गोलियां बनाएं गुड़ के साथ, और वो रात के समय गुनगुने पानी में वो गोली लेना है तो आपको सुबह से ही अच्छा लगने लगेगा। अभी देखा हमने वात क्या होता है, तो त्रिदोष यानी वात पित्त कफ। तो हम चलते हैं पित्त की तरफ। पित्त दोष क्या होता है? अग्नि और जल दो तत्वों से मिलाकर ये बना। अग्नि और जल, मैंने बोला था 5 तत्वों से हमारा शरीर बना है, उसी तत्व में मिला के ये वात पित्त कफ काम करते हैं। तो वात दोष जैसे हमने देखा, तो पित्त दोष में क्या होता है? अग्नि और जल दो तत्वों से मिलकर ये पित्त बनता है। पित्त शब्द संस्कृत में तप शब्द से बना है, जिसका मतलब शरीर में जो तत्व गर्मी उत्पन्न करते हैं वही पित्त है। हमारे शरीर में जो तत्व गर्मी पैदा करते हैं वही तत्व पित्त होते हैं। क्यों होते हैं? हार्मोन्स नियंत्रित नहीं होना, इसलिए गर्मी पैदा हो जाती है। हमारे शरीर में ज़्यादा गर्मी होती है। आम भाषा में कुछ भी खाते हैं पित्त है, या सांस द्वारा हवा अंदर लेते हैं फिर भी पित्त होता है, तकलीफ होती है। क्यों होती है? उन्हें खून, हड्डी, मज्जा, मलमूत्र में परिवर्तित करने का काम पित्त करता है। तो पित्त ज़्यादा बढ़ता है तो ये इस पे प्रभाव करता है और हमें तकलीफ देता है। मानसिक कार्य जैसे बुद्धि, साहस, खुशी के लिए ये पित्त अच्छा है, लेकिन तबीयत बिगड़ जाने पे ज़्यादा पित्त हो तो वो तकलीफ भी देता है। और पित्त है तो हमारे साहस, बुद्धि ये भी बढ़ती है। तो अच्छा भी है और बुरा भी है। ये तीनों भी दोष, जब तक दोष नहीं है तब तक हमारा शरीर अच्छा है। जब भी इसमें दोष हो तो हमारा तकलीफ हो ही जाती है। इसमें दोष क्या है ये हम देखेंगे। पित्त में पाचक अग्नि में कमी, पाचक अग्नि में कमी हो जाती है, यानी जठर अग्नि हमारा कम हो जाता है। कब्ज रहता है, गर्मी बढ़ने से पेट में गड़बड़ी लगती है। तो ये कहाँ रहता है? पित्त कहाँ रहता है? पित्त का स्थान पेट और छोटे आंत है। छोटे आंत और पित्त, छोटे आंत और पेट, उसमें पित्त का प्रभाव ज़्यादा रहता है। हमें लगता भी है कि गर्मी पेट में लग रही है, यानी पित्त है। छाती, नाभि का मध्य भाग, हमें लगता है इधर तकलीफ हो रही है छाती में, तो भी उधर पित्त है। पसीना आना, पाचन तंत्र बिगड़ना, मूत्र में पित्त रहता है। मूत्र होने के बाद उधर तकलीफ हो तो भी पित्त की वजह से ही होती है। हमें गर्मी लगती है वो भी पित्त की वजह से ही होती है। प्रभाव क्या रहता है उसका? पित्त ठीक है तो पेट और आंत जुड़ी सारी गतिविधियाँ ठीक होती है। पित्त हमारा ठीक है तो अंदर सब पेट की जो काम है पेट का वो सब ठीक रहता है। इसलिए पित्त भी उसका काम अच्छी तरह करना चाहिए। लक्षण क्या होते हैं? पित्त बिगड़ गया तो गर्मी ज़्यादा लगना, बाल सफ़ेद होना, त्वचा पर धब्बे आना, पसीना आना और हमारे शरीर से बदबू आना, ये भी पित्त का ही दोष है। प्राणायाम क्या करें? तो इसमें अब हमने तो दोष बताए, लेकिन क्या करना है ये भी मालूम होना चाहिए। तो प्राणायाम कर सकते हैं। कौन सा? कपालभाति, अनुलोम विलोम, भस्त्रिका,
उज्जयी और भ्रामरी, ये सब आपको मालूम नहीं है तो मेरा नंबर है 9860142131। ये मैं प्रतिभा देशमुख योगा टीचर पिंपरी चिंचवड में रहती हूँ। मेरा योगा क्लास चालू है। आपको कभी भी ज़रूरत हो तो मुझे कॉल कीजिए, ये सब मैं आपको सिखाऊंगी। ठीक। आसन हम क्या कर सकते हैं, तो आसन हम सब कर सकते हैं, सब योगा करिए, लाफ्टर योगा करिए। और लाफ्टर योगा क्यों करना है, लाफ्टर योगा से भी पित्त कम हो जाता है। टेंशन की वजह से हमारा पित्त बढ़ता है, पित्त के कारण भी बहुत है। पित्त बढ़ने के खाने पानी से है, हमारे सोच से है, इसलिए योगा भी कर सकते हैं। वर्ज्य क्या करना है, हमें क्या खाना नहीं है, तो तीखा नहीं खाना है, तला हुआ नहीं खाना है, खट्टा नहीं खाना है और खट्टे के साथ मीठा नहीं खाना है, ये याद रखना है। अभी देखो हमने 2 दोष देखे हैं, वात और पित्त। अब तीसरा दोष क्या आता है, कफ। कफ सबको मालूम है, कैसे मालूम पड़ता है, सर्दी। इसकी वजह से हमको सबको मालूम है कि कफ हुआ है, सर्दी हुई है, ये मालूम पड़ता है। पित्त भी मालूम पड़ता है और वात ज़्यादा तरह मालूम नहीं होता। कभी अच्छी तरह हमें लगता है, कभी बुरा लगता है, तो ऐसे लगता है अरे वात की वजह से है या पित्त वजह से है, कफ की वजह से। तो ये मालूम हुआ तो हमें समझ में आता है कि सर दर्द है, तीनों की वजह से अलग अलग होता है। कफ की वजह, कफ है तो सर दर्द अलग है, पित्त है तो सर दर्द अलग है, और वात है तो सर दर्द अलग है। पित्त है तो आपको समझ में आएगा दर्द ज़्यादा होता है। कफ है तो आपको मालूम होगा थोड़ा सा जड़त्व आता है उसमें, और वात है तो आपको उसमें चमक आएगी, थोड़ा सा ऐसा लगेगा कि अरे मेरा थोड़ा सा इधर इधर ऐसा होता है, कभी इधर होता है, तो ये वात के लक्षण है। अतः हम देखते हैं अभी कफ दोष। पृथ्वी और जल, मैंने अभी पहले ही बोला कि हमारे पंचतत्व से हमारा पूरा शरीर बना है, तो वह तत्व मिला के ही हम ये वात पित्त कफ का क्या दोष है वो बोल रहे हैं, त्रिदोष। कफ दोष पृथ्वी और जल, इन 2 तत्वों से मिलाकर बना है। कफ दोष शरीर के सभी अंगों को पोषण करता है। कफ दोष क्या करता है, हमारे पूरे अंग का पोषण करने का काम कफ को होता है, लेकिन उसमें दोष निर्माण होता है तो तकलीफ देता है, लेकिन दोष नहीं है तो हमारा कार्य सब अच्छा ही चलता है। और बाकी दोनों दोष वात और पित्त को भी नियमित करने का काम भी कफ ही करता है। हमारी मानसिक और शारीरिक काम करने का काम ही, और क्षमता बढ़ाने का काम ही, रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाने का काम भी कफ ही करता है। धैर्य और क्षमता और ज्ञान आदि कफ के गुण है। जिसके पास धैर्य है, गुण है, ज्ञान है, वो कफ हम बोलते हैं हाँ इसकी प्रकृति कफ वाली है, इसकी वात वाली है। तो ये मालूम कैसे होता है, उनके चलन से, खान पीन से, वो दिखने से भी मालूम होता है कफ प्रकृति वाले। पित्त वाले क्या, जल्दी क्रोध आता है, पित्त वाले होते हैं। कफ वाले ठीक है भाई, अच्छा आप ही सही हो, ये कफ वाले होते हैं। वो ज़्यादा झंझट में नहीं पड़ते, झगड़ा उनको पसंद नहीं रहता है। और वात वाले दोनों ठीक है भाई, ये भी ठीक है वो भी ठीक है, ये वात वाले रहते हैं, वो ठंडे रहते हैं। कफ में मौजूद तमोभाव की मुख्य कारण होता है नींद आना। देखो जो कफ होते हैं, जिनको कफ प्रकृति है, वो उनको नींद ज़्यादा आती है। वो दोपहर को सो सकते हैं, रात को भी सो सकते हैं। कभी भी बोलो आपको नींद सोना है तो हाँ ठीक है मैं सो सकता हूँ, ऐसे वो उनको नींद अच्छी तरह आती है। और पित्त को नींद आती है क्यों, थोड़ी देर जो कुछ भी आवाज़ हो गई, हो नहीं रही, क्या कर रहा है, ऐसे बोलता है तो पित्त वाला है। शरीर में अगर कफ की मात्रा में कमी
आती है तो बाकी दोनों दोष अपने आप ही बढ़ने लगते। देखो, कफ दोष बढ़ता है तो दोनों के पित्त और वात है उनको लेके और बढ़ता है, उनको भी बढ़ाता है। तो ये दोष हमें नॉर्मल रखना है। ये दोष कम करने के लिए हमें क्या करना है, गुनगुना पानी पीना है। जिसका कफ है वो ठंड में गुनगुना ही पानी पीना है। जब भी ठंड पड़े तो गुनगुना पानी, जब भी ऐसा लगे कि हमारे अंदर भी थोड़ा सा ठंड लग रहा है वो भी गुनगुना पानी पीना है। तो उसकी वजह से हमारे शरीर में गर्मी रहेगी। कफ भारी, मुलायम, स्थिर और चयापचय, जो हमारा ये चिपचिपा होता है। कफ क्या होता है, हमारे पूरे शरीर के अंदर चिपचिपापन लाने के लिए कफ की वजह से हमारा शरीर, मालूम आप अभी भी देखो ऐसा करते हो तो थोड़ा सा चिपचिपापन है ही तो चाहिए, लेकिन वो ज़्यादा बढ़ गया तो हमें वो ऐसा थोड़ा ज़्यादा बढ़ गया तो क्या होता है, बोलने में तकलीफ, सर्दी, कफ ज़्यादा बढ़ गया तो सांस लेने में तकलीफ। ये ज़्यादा दोष के लक्षण है। इसका स्वभाव ही है चिपचिपापन। जैसे वो हमने घी खाया तो वो तकलीफ़ देगा, क्योंकि अंदर से हमारा कफ है और हमने ऊपर से घी खाया। तो घी नहीं लेना है, वो लेना है तो दूध के साथ ले, तो तकलीफ़ नहीं देगा। एक खान पान की भी थोड़ी ध्यान रखना पड़ता है, कफ है उनको। जो कफ वाले होते हैं उनको कफ प्रकृति बोलते हैं, वो वात वाले होते हैं उनको वात प्रकृति बोलते हैं, वो पित्त होते हैं उनको पित्त प्रकृति बोलते हैं। देखो, किसी को वात पित्त दोनों एक साथ होते हैं, किसी को तीनों एक साथ होते हैं, किसी को एक ही अकेला होता है, कभी कफ होता है, वात होता है, पित्त होता है, ये सबको होते हैं। लेकिन कैसे हमने खाया, नींद कैसे हुई, इसके ऊपर ये रहता है। स्थान कहाँ रहता है, स्थान कहाँ है कफ का, वो सुनिए। छाती, पेट, गला, कंठ, सिर, गर्दन, हड्डियाँ, जोड़, पेट के ऊपर हिस्से का वो स्थान है ये कफ का। छाती, पेट, गला, कंठ, सिर, गर्दन, हड्डियाँ के और जोड़, हड्डियाँ के जोड़ जिधर जिधर है उधर, पेट के ऊपर के हिस्से के ऊपर वो रहता है। जो मैंने बोला उधर कफ रहता है। लक्षण क्या होते हैं, इनकी चाल स्थिर रहती है। मैंने अभी बोला वो स्थिर से अपने खुश रहते हैं। आप बोलोगे कैसे हो, खुश हो, अच्छे हो, प्रसन्न। स्थिर और गंभीर होते हैं, कभी कभी वो गंभीर भी रहते हैं, ऐसा खोए रहते हैं। ये इसमें समझ आता है कफ वाले व्यक्ति है। भूख, प्यास और गर्मी, अभी देखो लक्षण क्या है, जब भी उसे भूख, प्यास, गर्मी कम लगना। अभी मैंने बोला ये ठंडा है, कफ क्या है, ठंडा है, वात क्या है, ठंडा है, लेकिन कफ और वात दोनों ठंडे हैं। तो हम दोनों हैं तो गरम गरम सब खाए तो दोनों अच्छे हो जाएंगे। लेकिन पित्त है और पित्त में ज़्यादा गरम खा लिया तो तकलीफ़ होगी। तो हमें प्रकृति हर दिन बताती है कैसी है। सुबह उठते ही हमें पता चलता है हमारी पीड़ा नाड़ी कैसी चलती है। चंद्र नाड़ी, सूर्य नाड़ी, ये चंद्र यानी लेफ्ट है और सूर्य यानी राइट है। तो जब भी लेफ्ट ज़्यादा चलती है तो समझ लेना हम ठंडा है, आज कफ है, थोड़ा सा वात है, तो हम थोड़ा गरम गरम पानी पी लें। और एक गरम नाड़ी ज़्यादा चल रही है तो हमें थोड़ा सा पित्त है, तो हम वैसा खान पान कर सकते हैं। दोनों अच्छी तरह चल रही तो हमें कुछ भी खाना पीना सब कुछ प्रॉब्लम नहीं है। हमारा शरीर भी अच्छा है, दोनों नाड़ी अच्छी है, दोनों देखो ऐसा करके दोनों चल रही है तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, ईड़ा पीड़ा पूरा सब अच्छी तरह काम कर रहे हैं लोगों को। इसलिए क्या करना है, हर दिन देखना है हमारी प्रकृति कैसे है, उसके हिसाब से दिन भर अब खाएंगे पिएंगे तो आपको तकलीफ नहीं होगी। देखो इनके लक्षण क्या क्या है। जब भी हमको कफ होता है तो हमें लक्षण भी मालूम होने चाहिए। कुछ काम करने का मन नहीं होता है, कफ होता है वो मालूम भी होता है, छाती में होता है, हमें सांस लेने में थोड़ी तकलीफ होती है, थोड़ा नाक में भी सर दर्द भी होता है, तो ये कफ के लक्षण है।
गला बैठा है, आंग में थोड़ी सी कनकन है, तो ये सब कफ के लक्षण है। वर्ज्य क्या करना है, तो चिकनी चीज़ें नहीं खानी है हमें। अभी देखो कफ मालूम है और शीरा खा लिया, घी के सब हमने पदार्थ खा लिए, तो हमें ये तकलीफ तो होगी। तो उस टाइम क्या करना है, गरम खाना खाना है और चिकना नहीं खाना है, ये दोनों याद रखना है। दूध दही और दूध के पदार्थ कम खाने ही नहीं है। 2 दिन नहीं खाए तो अगले दिन खा सकते हैं। उसमें क्या कर सकते हैं आप, जल नीति कर सकते हैं। जल नीति से कफ के ऊपर जो ज़्यादा बढ़ गया है, दोष निर्माण हुआ है, वो चला जाता है। और गोलियाँ भी है, श्वासाहारी गोली, और घर का भी दूध में हल्दी शिलाजीत मिला के भी दूध पी सकते हैं, तो आपको अच्छी तरह वो मालूम होगा कि जो भी कफ था वो धीरे धीरे कम हो रहा है। सीतोफलादि चूर्ण सबको मालूम है, वो आप 1 चम्मच रात में क्या करना है, सीतोफलादि चूर्ण लेना है और हनी के साथ ले लेना है, तो आपको सुबह अच्छा लगेगा। ये हमने त्रिदोष देखे, वात पित्त कफ। कभी भी आपको कोई ज़रूरत हो तो मुझे कॉल करना। मेरा नंबर है 9860142131। प्रतिभा देशमुख, पिंपरी चिंचवड, योगा टीचर। नमस्ते।